नमस्कार दोस्तों, अगर दोस्तों आपके भी फ़ोन में दोस्तों सॉन्ग बाजता है और दोस्तों आवाज़ सुनाई नहीं देता है। दोस्तों बहुत सारे लोगों के फ़ोन में ये प्रॉब्लम हो जाता है कि दोस्तों सॉन्ग बाजता है और आवाज़ सुनाई नहीं देता है, ठीक है? जैसे कि मैं आपको अभी दिखाता हूँ। दोस्तों यहाँ पे देखिए एक सॉन्ग है, ठीक है? और ये दोस्तों देखिए बज रहा है, यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं आप। इस पर हम क्लिक करते हैं और यहाँ पे दोस्तों देखिए ये सॉन्ग बज रहा है, ठीक है? और देखिए यहाँ पे दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ। देख सकते हैं दोस्तों, और इसका जो वॉल्यूम है वो फुल है। मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे देखिए वॉल्यूम फुल है। इसके बावजूद भी इसका जो सॉन्ग है दोस्तों सुनाई नहीं दे रहा है। मैं दूसरा प्ले करके दिखाता हूँ, इस पर क्लिक करता हूँ और ये भी दोस्तों देखिए यहाँ पे बजने लगा है, ठीक है? यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं, ये दोस्तों देखिए यहाँ पे बजने लगा है और देखिए दोस्तों यहाँ अभी ऐड आया, ठीक है? लेकिन इसका आवाज़ अभी सुनाई नहीं देता है। देख सकते हैं यहाँ पे वॉल्यूम फुल है और यहाँ आप नीचे भी देख सकते हैं दोस्तों, ये ऐड जैसे खत्म होगा मैं अभी आपको ये भी बज रहा है, ठीक है? यहाँ पे दोस्तों आप देखिए, यहाँ आपको देखने को मिलेगा। इस पर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कि ये भी बज रहा है और दोस्तों इसका भी आवाज़ हमें सुनाई नहीं देता है। तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे, इस वीडियो में हम आपको स्टेप बाय स्टेप सिखाने वाले हैं। देखिए दोस्तों, सिर्फ एक सेटिंग आपको करना और उसी से आप आसानी से इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर लेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं दोस्तों, इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। देखिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा दोस्तों, यहाँ पे थ्री डॉट के ऑप्शन पर क्लिक करना होगा और यहाँ पे दोस्तों आपको नीचे आना होगा, ठीक है? और देखिए नीचे एक ऑप्शन देखने को मिलता है सेटिंग। सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक कीजिए। यहाँ ऊपर आपका ईमेल आईडी दिख जाएगा, मैंने ब्लर कर दिया सिक्योरिटी के लिए। उसके बाद यहाँ आपको आना है नीचे, ठीक है? और देखिए यहाँ एक ऑप्शन आपको देखने को मिलता है, देखिए दोस्तों लिखा है साइड सेटिंग। इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कीजिए और यहाँ पे आइए नीचे, और नीचे देखिए दोस्तों एक ऑप्शन देखने को आपको यहाँ पे मिलेगा, जहाँ लिखा दोस्तों साउंड, ठीक है? देखिए इस साउंड वाले ऑप्शन पर क्लिक कीजिएगा। चलिए मैं इस पर क्लिक करता हूँ। उस पर जैसे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे दोस्तों जहाँ लिखा है देखिए डोंट अलाउ साइलेंट टू प्ले साउंड, ठीक है? तो ये सिलेक्ट होगा, इसको आपको सिलेक्ट नहीं करना, ऊपर वाला आपको सिलेक्ट कर देना। इस पर जैसे सिलेक्ट कर देंगे देखिए यहाँ लिखा है साइड कैन प्ले साउंड, ठीक है? तो अब आपके फोन में आवाज आपको सुनाई देगा, जैसे मैं आपको भी दिखाता हूँ। चलिए हम बैक जाते हैं। देखिए इस तरह से यहाँ पे बजने लगा दोस्तों, आपको आवाज सुनाई देने लगा। अब दूसरा हम आपको दिखाते हैं, इस पर क्लिक करते हैं और ये भी दोस्तों देखिए यहाँ पे देखिए इस तरह से आपको यहाँ पे आवाज सुनाई देगा, आपका दोस्तों सॉन्ग बजने लगेगा, ठीक है? तो इसी सेटिंग को करना है। उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा बिल्कुल लाइक कीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। आपका कोई सवाल हो तो कमेंट में जरूर बताइएगा।